श्रीरूपं सागरजातं सगण रघुनाथं विद्धं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपदा सगण ललिता श्री विशाखान्वयेन्द्रकाशः अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाक्य चक्षुर्नुतं तस्मै श्रीगुरवे नमः नमो विष्णुपदाय राधिकाय प्रियात्मने शिशिमद्भक्तिवेदं नारायण गोस्वामी नामने श्री कृष्ण लीला कथने सदर्शन मुरारी माधुरे गुणेशयुक्त वरम वरेण्य पुरुषम नारायण तमाम नमामि वाचा कल्पित कृपा सिंधु पतिता नाम पावनेभ्यो वैष्णवभ्यो नमो नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्याय नामने गौरी कृष्ण हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिकाकांत राधाकांत तत्कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुत देवी प्रणमामी हरि प्रिय वृंदाय तुलसीदेवाय प्रियाय केशवाय कृष्ण भक्ति प्रतिदेवी सत्यवते नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधर शिवसत्य गौर भक्त सबलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम नारायण को स्वामी महाराज जी के चरणों में अनंत कोटि दंडवत अर्पित करता हूँ। तत्पश्चात समस्त गुरु परंपरा के चरणों में मैं हृदय से अनंत कोटि दंडवत प्रणाम। पूज्यपाद भक्ति वेदांत सिद्धांति महाराज जी के चरणों में मेरा हृदय से दंडवत प्रणाम। उपस्थित समस्त वैष्णव वैष्णव के चरणों में यथाजन दंडवत प्रणाम। यद्यपि बैठे तो सारे इंडियन हैं, देयर इज वन पर्सन so krishna krishna can do translate we should sachin krishna is there. Also has to. Sachin is there sachin now if he is ready to abhi aaya hai so today is independence day india was He got independence on 15 August 1947. 1947. And क्या हुआ? थोड़ा जोर से। आवाज नहीं आ रही। जिंदगी के हिसाब से आवाज अब घटती चली जा रही है। मुंह से आवाज कम हवा ज्यादा निकलती है। सो यूएसए आई एम स्टडिंग नाउ इंडिया दे टुक इंडिपेंडेंस फ्रॉम ग्रेट ब्रिटेन इन 1776 4th जुलाई द
They declared themselves independent. India also became independent. So many countries, they took independence. If we look into it, we find that Great Britain was the country who has taken over all the countries. They made everyone slave. And also, when I think he was Abraham Lincoln, he made a big civil war in USA. The cause of civil war was to remove the slavery of Africa. So Africans were slaves, they were not independent. USA was slaved, it was not independent. India was slaved, it was not independent. Or make the thing opposite. USA became independent. India became independent. African became independent. Then one lady was here, Susan Anthony. She made women independent in the USA. They were not having right to vote also. So, but I want to say, in this material world, one is capturing another and making them slave, and then they are restless to make them free. And when they make them free, they call we are independent. But the question is, are we independent? The question is, are we independent? The fact is that there is only one independent person, that is Supreme Lord. And everyone is dependent on Him. But those living entities who want to be independent, they are thrown into this material world. By nature, we are tiny living entities by nature. And these tiny living entities, they want to copy Supreme Lord. What is the copying of Supreme Lord? They want to control. Their desire is to control. Control what? Nature. When they want to control nature, nature invites them, come on, I will be, come on, I will be. And nature catches them. That is called baddhata, maya baddhata, conditioning. To whom we want to control, we get caught by that. To whom we want to control, ab dekhiye. Make an example in this material world. We want have a dog. We want to control a dog. We purchase it. We become its owner. And though we want to control, but we take him outside for his shit. And when he shit, we pick the shit and then keep it in the trash. Are we controlling him or serving him? What are we doing? Controlling is the activity. Who is the owner? Who is proprietor? And service is the activity of who is not proprietor and owner. So we living entities, by nature, is servant.
So Chaitanya Charitamrita says, Kivere Savrup Hoye Krishner Nitya Das. All the living entities are servant of Krishna. When Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur, Prabhupada, he was preaching at that time, India was not independent. And ISKCON Pratishthachari, what you can do, who established ISKCON? Srila Bhaktivedanta Swami. Srila Bhaktivedanta Swami. He was fighting for the India's independence with Gandhiji. And he went to attend the program of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada, he was giving class. And he instructed Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj that you should go. At that time his name was Abhay. Abhay Dev. That you should go and preach all over the world. Then Abhay said, who will listen to us? We are not independent. We are dependent. We are slave of... Then Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada said, we will always remain slave. Today we are slave of British government, then we will become slave of Indian government. What will be the difference? Nature of living entity is to be slave. But of whom? Slave of whom? When you choose your right master, then even if you are slave, you are happy. And when you choose your wrong master, then whatever the openness you may have is still you are slave. Hiranyakashipu had lot of opulence, but he was slave. Slave of his desires. Raman was having so much opulence, but he was slave. Slave of his desires. He took away Sita ji from Ram and he wanted to marry her. And Sita ji was so heavy on him. He was slave of his desire. So the point is, we have to decide of whom slavery we have to accept. Whom servitorness we have to accept. If we become, remember this thing, if we become servant of God, servant of Krishna, then we become normal. If we are the servant of Maya of Krishna, then we are, what do you call it, abnormal? Then we are abnormal. If we are servant of Krishna, then we are normal. And if we are servant of Maya, then we are abnormal. Just as cat. When a cat catches her own kitten and takes it from one place to another place, its child, cat's child, what you call it, kitten, he is very happy. He enjoys the ride. Under the teeth of her mother, he enjoys the ride. But same cat, when she catches a mouse under the teeth, same teeth, that is a pain of death. So, if we are under the mouth of Maya, then cat and mouse. And if we are under the mouth of Krishna, then it is kitten and cat. So we have to accept which we don't ready to accept, that we are not free. Because of our these two instinct or two desire which really inspired us,
they have got gone into our blood. We want to enjoy, we want to control. We are not enjoyed, we are not controlled. In order to enjoy and in order to control, we are sent in this material world. We are given an artificial body. Because soul has nothing to do with the enjoyment. And in order to make her capable to enjoy, then artificial body is given to the soul, along with mind and intelligence. The moment we give up this instinct, Krishna says for himself, Bhoktaram Yakti Tapsam Sarvalok Maheshwaram Suhurd Sarvbhutanam Yatvamam Shantim Rachiti. If you want to get the Shanti, if you want to get peace, then remember this thing. Bhoktaram, that only enjoyed in this world is Krishna. Bhoktaram Yagi Tapsam Sarvalok Maheshwaram. Only controller Maheshwar is Krishna, not you. So Hrid Sarvbhutanam, only beneficiary of everyone is Krishna, not you. But in material world, we copy Krishna. We become controller, we become enjoyer, we become well-wisher. And we create problems, making the people slave. What does it mean by making the country slave, making the people slave? We want to control. This shows us that we want to control. The one country was controlling another country, and then they threw them away, and now then other person came, they want to control. And this system keeps on going on in this material world. And the day anyone desires to be controlled by Krishna, then this place is not for him to live. Then we have to vacate this place. Because this place is meant for those who want to control. So those who want to worship Krishna, those who want to serve Krishna, those who want to please Krishna, their life becomes entirely changed. They have no any desire of possessing in this material world, because possessing means controlling and possessing is not our prerogative criteria and authority. So, today, very fortunate day that at least we have a holiday. Fortunate that we have holiday. We don't have to go to job and all. I think even shops are closed today. I have to go to work. Huh? I have to go to work today. You have to go to work? Yes. I'm just kidding. But I do have. Anyway, so my point is that our Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada, he told us, you will never be free, you will never be independent. In this material world, everyone is dependent on, one person is dependent on another person. It is said in our scriptures, not only dependent, one living entity is food of another living entity. One living entity is food of another living entity in this material world. We eat grain, it is living entity. We eat vegetables and all, it is also living entity. These are living entities. Animals, cat eats mouse, lion eats animals. Everyone takes another life. And then we live. This is the way we live. So this is a cruel life. This is a cruel place. This is a place of killing. This is the place of dying. This is a place of artificial feeling that I am controller. So we have to normalize ourselves. I am not controller. I am not enjoyer. I am not well-wisher. It is Krishna. And then shift to serve him. Shift to please him. Try to please him. This is called bhakti. This is our purpose. For this Maharaj has come from India to teach you how to do it. Gaur Premanande.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. हिंदी ना इंग्लिश, इंग्लिश तो हो गया, हिंदी करें क्या बोलते हैं मालिक लोग हिंदी. ओम ज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानंजन शलाकया चक्षुरमृतम येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. गुरुवे गौरचंद्राय राधिकायै स्तदालये कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः. श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्त वृंद. सभी बोलिए हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हिंदी में हो जाए ठीक है. सर्वप्रथम अपने गुरुदेव और श्री गुरु परंपरा को प्रणाम करके हमारे इष्ट श्री गौर नित्यानंद प्रभु श्री राधा गोविंद जी और श्री सीताराम लक्ष्मण हनुमान जी के चरणों में प्रणाम करके यही प्रार्थना करता हूँ कि स्वतंत्रता मिल जाए. उसके उपरांत फिर वैष्णव से भी प्रार्थना करनी चाहिए. तो मेरे ज्येष्ठ श्री रामचंद्र प्रभु जी इनको प्रणाम करता हूँ और अभी यहाँ पर आए सभी अतिथिगण वैष्णव और वैष्णव के चरणों में मेरा प्रणाम. जैसे अभी हम लोग सुन रहे थे प्रभु जी के मुख से, इन्होंने थोड़ा सा इतिहास भी बताया, क्योंकि आज हम जब भारत में होते हैं तो 15 अगस्त को ये कथा सुनाते हैं, भारत का स्वतंत्र दिवस, और आज अमेरिका का स्वतंत्र दिवस 1776 जुलाई 4th इंडिपेंडेंस डे ऑफ अमेरिका. तो स्वतंत्रता पर, इंडिपेंडेंस पर कथा की चर्चा, विषय बहुत बड़ा है, समय बहुत कम है. मेरे को बोला गया 12:30 बजे समाप्त करना है और प्रभु जी ने बहुत सारी चीजों को छेड़ दिया. मैं एक एक करके उस पर आता हूँ. सबसे पहले फाउंडर ऑफ गौड़िया मठ, आप लोग कहां पर आए हैं, गोविंद जी गौड़िया मठ में, राइट. लेकिन गौड़िया मठ के संस्थापक फाउंडर कौन हुए थे, भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद 1917 में का स्थापन किया गया. उनका प्रभाव पराक्रम इतना अधिक था, उनकी मेधा इतनी तीव्र थी, उनकी कथा इतनी बलशाली थी कि बड़े बड़े नेता उनकी कथा सुनने आते थे. और इसी श्रृंखला में एक बार नेता सुभाष चंद्र बोस आए, जो एक आर्मी इकट्ठी कर रहे थे, नव युवकों को इकट्ठा करके आर्मी बना रहे थे, फ्रीडम फॉर द कंट्री. जय श्री राधा गोविंद जी की जय. भारत को स्वतंत्र करने के लिए एक आर्मी बना रहे थे, लेकिन जो भी भक्ति सिद्धांत प्रभुपाद जी की कथा को सुनते थे उनका भाव और उनका मन बदल जाता था.
वो सुभाष चंद्र बोस की आर्मी को छोड़कर प्रभुपाद जी की आर्मी को ज्वाइन कर लेते थे और इससे परेशान होकर एक बार बॉस आए और प्रभुपाद जी के सामने कुछ वार्तालाप की, आर्ग्यूमेंट। बोलते, देखो मैं कोई गलत काम नहीं कर रहा, हमारा भारत इस समय परतंत्र है, डिपेंडेंट है, मैं इसको स्वतंत्र करने के लिए, तुम मुझे खून दो मैं तुमको आजादी दूंगा, याद है, इसके लिए मैं बहुत प्रयास कर रहा हूं। तो प्रभुपाद जी ने कहा, तो बोलते लेकिन जो मेरे लड़के जिनको मैं इकट्ठा करता हूं वो आपकी कथा सुनकर आपके पास आ जाते हैं। तो प्रभुपाद जी ने कहा, तो फिर आपका प्रवचन श्रेष्ठ हुआ कि मेरा प्रवचन श्रेष्ठ हुआ? सुभाष चंद्र बोस कहने लगे, हाँ मानता हूं आपका प्रवचन श्रेष्ठ हुआ, लेकिन ये धर्म का काम तो बाद में भी हो सकता है, ये धर्म कर्म का काम तो बाद में भी हो सकता है, पहले जिस देश में रहते उसको तो स्वतंत्र करो। प्रभुपाद जी ने कहा, मैं अधिक बात और अधिक प्रवचन आपको नहीं दूंगा, कहना तो बहुत कुछ चाहता हूं, परंतु एक बात, छोटी सी बात में गागर में सागर कर देता हूं। आप भगवत गीता तो पढ़ते होंगे? तो मैंने कहा, हाँ मैं भगवत गीता पढ़ता हूं। तो आपको यह श्लोक भी स्मरण होगा, यम यम वापी स्मरण कालम त्यजते कलेवरम। तो सुभाष चंद्र बोस कहने लगे, हाँ मुझको ये श्लोक पता है, बोलते इसका अर्थ बताओ। तो कहने लगे, इसका अर्थ सीधा सीधा है, जिसकी भावना को स्मरण करते कोई देह को त्याग करता है वो वही बन जाता है। आप हिरण को सोचते सोचते देह त्याग करेंगे तो हिरण बन जाओगे। तो प्रभुपाद जी ने कहा, इस समय आपकी मनोस्थिति क्या है, आप किसका स्मरण करते हो दिन रात? मैं बताता हूं, उन्होंने कहा, आप सब समय ब्रिटिश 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 यही रटते हो और आप उनके साथ युद्ध भी कर रहे हो। उनके साथ युद्ध करते करते, वॉर करते करते अगर आप मर गए तो आप किसके सिटीजन बनोगे? यम यम वापि स्मरण काल त्यज्यते कलेवरम। गीता जी के इस भगवान के द्वारा उच्चारण किए हुए इस श्लोक, इस फॉर्मूला के द्वारा ये साबित होता है कि आप ब्रिटिश का स्मरण करते करते आप ब्रिटिश में जन्म लोगे, ब्रिटेन में जन्म लोगे और ब्रिटिशर बन जाओगे। फिर आप भारत पर शासन करने आओगे कि भारत पर स्वतंत्रता के लिए लड़ोगे? ये वचन सुनकर सुभाष चंद्र बोस के दिमाग घूम गया पूरा और उन्होंने हाथ जोड़कर एक बात कही, आज तक मुझको ये बात किसी ने नहीं कही थी, इतने सिद्धांत के साथ और सरल भाषा में आपने इतनी श्रेष्ठ बात कह दी शास्त्र के अनुसार, क्योंकि उस समय नेता लोग शास्त्र पढ़ते थे, आजकल तो अलग बात है, संस्कृत के विद्वान होते थे, रामायण भागवत वेद पुराण को पढ़ते थे और उसी नीतियों के अनुसार वो राजनीति पॉलिटिक्स भी करते थे, लेकिन सभ्य रूप से। इसलिए सुभाष चंद्र बोस एक बात कह गए, बोलते हैं, देखो मैं अभी इतना आगे बढ़ चुका हूं, इतना आगे बढ़ चुका हूं कि यहां से बैकअप होना बहुत मुश्किल है, ब्रिटिश में ही पैदा होऊंगा, हाँ और ब्रिटेन में ही पैदा होऊंगा, क्योस हो जाएगा क्योंकि मैंने एक आर्मी को इकट्ठा किया है और मेरा एक स्लोगन है, मेरा एक मिशन है, मैं बैकअप तो नहीं कर सकता लेकिन आपके इस बात को मैं सदैव याद रखूंगा। और प्रभुपाद जी को प्रणाम करके, हाथ जोड़कर प्रणाम करके वहां से गए। एक सरल सीधी बात, एक श्लोक के द्वारा इतने श्रेष्ठ विद्वान व्यक्ति को भी प्रभुपाद जी ने कैसे स्वतंत्रता दिलवाई, किससे स्वतंत्रता दिलवाई? देखो ये विषय बहुत इलैबोरेट है, बहुत विस्तार है इसका। स्वतंत्र और परतंत्र, इंडिपेंडेंस और डिपेंडेंस, हम समझते हैं और हम चाहते भी हैं
कि हम सब समय स्वतंत्र रहे. नो वन शुड इंटरफेयर इन माई प्राइवेसी. आई जस्ट वॉन्ट टू बी इंडिपेंडेंट. लेकिन कहां तक हमारी स्वतंत्रता है? अपनी इंद्रियों पर भी हमारी स्वतंत्रता नहीं है. हम इंद्रियों के भी परतंत्र हैं. अच्छा, भूख लगती है, कितनी देर अपने आप को कंट्रोल कर सकते हो? वी थिंक वी आर कंट्रोलर्स. वी कांट इवन कंट्रोल अवर हंगर. वी कांट इवन कंट्रोल अवर थर्स्ट. वी कांट इवन कंट्रोल अवर स्लीप. वी कांट इवन कंट्रोल अवर रेनाउंसिंग. नेचर कॉल होगी, कंट्रोल कर सकते हैं? नहीं कर सकते. और हम क्या सोचते हैं? हम इंडिपेंडेंट हैं और हम कंट्रोलर हैं. नहीं, वी आर डिपेंडेंट ऑन ईच एंड एवरी फैक्टर, राइट फ्रॉम द सेंसेस, राइट फ्रॉम द बॉडी पॉइंट. इसलिए इस केज में, एक केज में, एक पिंजरे में एक मछली बंद पड़ी हुई है और तड़प रही है. समझ रहे हैं? एक मछली को पानी तो दिया गया जीने के लिए, लेकिन एक पिंजरे में वो बेचारी फंसी हुई है. इसी संबंध में हमारे भक्तों ठाकुर जी ने एक भजन लिखा है, गौड़े गीति कुछ में है. आर के नो माया जाले पोड़ी छेस जीवा में, आर के नो माया जाले. और कितने समय तक इस माया के जाल में ये मीन मतलब मछली मतलब हम फंसे रहेंगे? और कहना, और कितना? बस हो गया, इनफ. लेकिन कैसे इनफ? कैसे हम इंडिपेंडेंस होंगे? हमको इंडिपेंडेंस मिलेगी? तो प्रहलाद जी ने एक बात बतलाई, कहते हैं काम आदि कति न कति न पालित दोनों देश. प्रहलाद जी बता रहे, मैं सब समय एक मालिक के अनुगत में परतंत्र होकर डिपेंडेंट होकर उसकी सेवा करता गया, लेकिन वो मालिक कभी प्रसन्न ही नहीं होता. बोलते और सेवा करो, और सेवा करो, और सेवा करो. कभी उसने ये नहीं कहा कि आई एम सेटिस्फाइड. तो क्या करूं? प्रहलाद जी कह रहे हैं मैंने मालिक बदल दिया. मैंने मालिक बदल दिया. अब जो नया मालिक है, नया बॉस, वो उसको थोड़ी सी सेवा करता हूं तो वो अल्प सेवा प्रभु बहु करिमानी, थोड़ी सी सेवा करता हूं तो बड़े प्रसन्न हो जाता है. कौन कौन से मालिक को बदला है? हाउ वी गोइंग टू गेट इंडिपेंडेंस? वी कैन स्पीक अ लॉट ऑन दिस, बट अच्छा इंग्लिश में बोलो, मालिक ही बदल दो बस. अभी हमारा मालिक कौन है? प्रहलाद जी कह रहे हैं मेरा मालिक है मेरे कामनाएं, माई डिजायर्स. मैं जितनी उसको सेटिस्फेक्शन देता हूं वो उतना फ्यूल उतना बढ़ जाती है. वो मेरी, मेरा जो काम है वो मेरे को कहता है और सेवा कर, मेरी और सेवा कर. मैं सेटिस्फाइड नहीं हो रहा हूं. अरे करते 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 तो भागवत जी में पूर्व यदु एक राजा हुए, वो अपने पुत्र को पुरु को कह रहे हैं बेटा मैं इंद्रियों को भोग करते करते वृद्ध हो गया हूं, लेकिन अभी तक मेरे को सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही, मैं और भोग करना चाहता हूं. इसलिए तुम अपनी युवा अवस्था मुझको दे दो. आई वॉन्ट योर यूथ एंड एक्सचेंज यू टेक माई ओल्ड एज. ययाति महाराज सर है ना, ययाति महाराज. तो उन्होंने पहले यदु से पूछा और यदु जी ने उनको मना कर दिया. बोले पिताजी क्या बात कर रहे हो, बूढ़े हो गए हो अभी भी भोग करना चाहते हो, लज्जा भी नहीं आती है बात बोलते. हमारे श्रील भक्ति विज्ञान भारती महाराज जी बोलते थे मतलब इतनी बात कहते हुए अपने बेटे को लज्जा भी नहीं आती कि मैं और भोग करना चाहता हूं इंद्रियों का. तो उन्होंने मना कर दिया. लेकिन पूर्व उन्होंने कहा ये तो पिता की सेवा है, उन्होंने कहा ये तो पिता की सेवा है और उन्होंने स्वीकार कर लिया. इतनी वृद्ध आयु तक भी ये काम को पूरा करने की और संतुष्ट करने की सेटिस्फेक्शन वो काम कराएगा ही कराता, सेवा करवाता ही रहेगा, करवाता रहेगा, करवाता रहेगा, कभी संतुष्ट नहीं होगा.
तो क्या करें, वी आर हेल्पलेस, मालिक बदल दो। प्रहलाद जी ने कहा मैंने मालिक ही बदल दिया, बात ही खत्म हो गई, ये बॉस अच्छा नहीं है, दूसरा बॉस अच्छा है, कंपनी छोड़ दी। अब कौन सा मालिक, किसको मालिक बनाया, ठाकुर जी को मालिक बनाया, श्री राम जी को, श्री कृष्ण को, श्री महाप्रभु जी को मालिक बनाया। और वो मालिक कैसे हैं, अल्प सेवा प्रभु बहु करिमानी, मैं थोड़ी सी सेवा करता हूं, बोलते इतना कर दिया तुमने, अच्छा मेरे लिए एकादशी का व्रत कर दिया, अच्छा मेरे लिए तुमने अपने परिवार को, अपने मित्रों को छोड़ दिया, अच्छा मेरे लिए अपने इंद्रियों को निग्रह किया, अच्छा तुलसी जी में जल दान कर दिया, इतनी सेवा छोटी सी करता हूं, भगवान इसको बड़ा करके मानते हैं, मालिक ही बदल दिया। कौन से भगवान, प्रभु जी भी बता रहे थे, एक वो ही है जो स्वतंत्र है और सब उनके अधीन है। कौन उनके अधीन है, ब्रह्म संहिता में ब्रह्मा जी ने कह दिया दुर्गा जी के संबंध में, जिसको सारा संसार पूछता है उनकी क्या पोजीशन है दुर्गा जी की, शिष्टि स्थिति प्रलय साधन शक्ति ये शाह, ब्रह्मा जी कह रहे हैं जो शिष्टि करती है, स्थिति करती है और प्रलय करती है, वह दुर्गा जी भी किनके अधीन है, गोविंदम आदि पुरुषम तमम भजामी, उन श्री गोविंद के अधीन है। गणेश जी जो विघ्न विनाशन करते हैं, यदपाद द्वंदम, ब्रह्मा जी कह रहे हैं, गणेश जी कह रहे हैं जिनके चरणों को मैं अपने मस्तक पर धारण करता हूं, सारे संसार के मैं विघ्नों को विनाश करता हूं, उन गोविंद को मैं प्रणाम करता हूं, गणेश जी कह रहे हैं बात। ये श्लोक तो मैंने नहीं बनाई, ये ब्रह्मा जी अपने मुख से बोल रहे हैं। लोग सूर्य देव की पूजा करते हैं, बोलते सूर्य स्वतंत्र है, तो ब्रह्मा जी क्या कह रहे हैं, यश चक्षु एश सवित सकल ग्रियनम राजा शेष मूर्ति शेष तेज यस्य आज्ञा समृत काल चक्रो गोविंद आदि पुरुषम तमम भजामी। सारे ग्रहों में सबसे श्रेष्ठ जो सूर्य है, किनके आदेश से, किनके अधीन है, भगवान गोविंद के अधीन है। तो दुर्गा जी गोविंद के अधीन है, गणेश जी गोविंद के अधीन है, सूर्यदेव गोविंद के अधीन है। और जहां पर शिव जी की बात आती है, क्षीरम यथा दधि विकार विशेष योगात, वे शिव ही गोविंद के अधीन है। आप सोचेंगे आप अपने मन से क्यों बोल रहे हो, मैं अपने मन से नहीं बोल रहा, आप लोग तो भागवत सुनते हैं, पढ़ते होंगे, उन भागवत जी में अम्बरीश जी के चरित्र में तो स्पष्ट हो गया, दुर्वासा जी दौड़े दौड़े ब्रह्मा जी के पास आए, मेरे को इस सुदर्शन चक्र से रक्षा करो, ब्रह्मा जी ने कहा आई एम नॉट इंडिपेंडेंट, मैं स्वतंत्र नहीं हूं। अरे क्या बात कर रहे हो ब्रह्मा जी, आप सृष्टि करने वाले हो, बोलते हाँ लेकिन किसके आदेश पर, तुम ही सर्वेश्वरेश ब्रजेंद्र कुमार, भजन है ना भक्तिवेन ठाकुर जी का, ब्रह्मा जी कह रहे मैं स्वतंत्र नहीं हूं, मैं परतंत्र हूं, डिपेंडेंट हूं। दुर्वासा जी ने कहा किसके, बोलते गोविंद के। अच्छा दौड़े दौड़े शिव जी के पास गए, रक्षा करो रक्षा करो, शिव जी ने बोला मैं स्वतंत्र नहीं हूं। अरे नहीं शिव, आप तो प्रलय करते हो, आपकी तो इतनी महिमा, आप तो देवादिदेव महादेव है, बोलते होने पर भी मैं गोविंद के आदेश से ही सब करता हूं, मैं उनके परतंत्र हूं, मैं स्वतंत्र नहीं हूं। तो दुर्वासा जी चले गए भगवान के पास, नमो ब्रह्मण देवाय गो ब्राह्मण हिताय चा जगत हिताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। जब अपना काम निकलवाना होता है ना तो बड़ी स्तुति की जाती है, अरे प्रभु आप जैसा तो कोई देखा ही नहीं, आप तो इतने हम्बल हैं, इतने दीनहीन हैं, इतने हरि नाम करते हैं, क्या सेवा करते हैं, काम निकलवाना है। इसलिए शास्त्र में स्पष्ट कह दिया न प्रशंसित न निंदित, शास्त्र की बात है, निंदा तो किसी की करनी भी नहीं है, प्रशंसा भी मत करो। और श्रील भारती महाराज जी एक बात बोलते थे, स्पष्ट है ये हमको, मतलब दिल में लगती है सबको ये बात, यदि आपकी कोई प्रशंसा कर रहा है ना या फिर आपकी कोई निंदा कर रहा है, कहीं ना कहीं स्वार्थ है, निंदा में भी स्वार्थ है,
और प्रशंसा में भी स्वार्थ है। तो इसका मतलब क्या, हमको वैष्णव उचित सम्मान और प्रशंसा नहीं करनी चाहिए? वो बात नहीं। वैष्णव में प्रतिष्ठा ताते करो निष्ठा, भक्ति सिद्धांत प्रभुपाद जी कह रहे हैं, तुम्हार प्रतिष्ठा सुकर विष्ठा, तुम्हारी हमारी अपनी जो प्रतिष्ठा, जो नेम एंड फेम की इच्छा है, वो सुअर के मल के समान है। लेकिन वैष्णव में प्रतिष्ठा ताते करो निष्ठा, प्रभुपाद जी कह रहे हैं, वैष्णव की जो प्रतिष्ठा है उसमें निष्ठा रखो, उनका स्तव करना है, स्तुति करना है, उनकी प्रशंसा करनी है। लेकिन फिर किसके लिए कहा गया प्रशंसित मत करो, प्रशंसा मत करो? बोले अपना इंटेंट ठीक रखना है। वो प्रशंसा का कारण क्या है? सच्ची वाली प्रशंसा, उसमें कोई संशय नहीं है। लेकिन झूठी वाली प्रशंसा मत करो कि मेरे को इससे कुछ पैसा चाहिए, तो झूठी प्रशंसा कर दूंगा। अरे प्रभु जी आप तो इतने अच्छे हैं, और मन में गाली दे रहे होंगे, इतना बेकार व्यक्ति जीवन में नहीं देगा। तो इसलिए नमो ब्राह्मण देवाय गो ब्राह्मणेताय च, दुर्वासा जी हाथ जोड़कर आए, आप तो गायों की रक्षा करने वाले, ब्राह्मण की रक्षा करने वाले, हे भगवान आप तो परम स्वतंत्र हैं, परतंत्र स्वतंत्र स्वतंत्र। यदि भगवान के दुर्वासा कोई प्रमाण है? हाँ भगवान, भागवत जी प्रमाण है। भागवत जी प्रमाण कैसे? क्योंकि श्रीमद भागवत प्रमाण अमलम यद वैष्णव नाम प्रियम, भागवत अमल पुराण है, इसमें कोई मल नहीं है और वैष्णव का सबसे प्रिय ग्रंथ है। उन्हीं भागवत जी के प्रथम श्लोक में स्थापित किया आप स्वतंत्र हैं। है? कहां लिखा उसमें? लिखा नहीं, स्वराट जन्मादस्य यतः अन्वया इतरेष्टार्थेषु अभिज्ञ स्वराट। स्वराट मतलब यू आर इंडिपेंडेंट, आप परतंत्र नहीं हैं, यू आर इंडिपेंडेंट, आप स्वतंत्र हैं। इसलिए ब्रह्मा जी कह रहे हैं गोविंदम आदि पुरुषम, आप आदि पुरुष हैं। इसलिए ब्रह्मा जी कह रहे हैं सर्व कारणम कारणम, सभी अवतारों के कारण आप हो, सृष्टि के कारण आप हो, प्रलय के कारण आप हो, स्थिति के कारण भी आप हो, त्रिगुणात्मक माया के कारण भी आप हो, तीन गुणों की जो माया उसके कारण भी आप हो, लेकिन आपका कोई कारण नहीं है। आप सर्व कारणों कारणों, आप सारे कारणों के कारण हैं। इसलिए आप क्या हैं? स्वतंत्र हैं। भगवान ने कहा दुर्वासा, सुनकर अच्छा लगा, लेकिन एक रहस्य की बात बतलाऊं, मैं भी स्वतंत्र नहीं हूं। क्या बात कर रहे हो भगवान, शास्त्र में कह दिया और आपने गीता में नहीं कहा? अहम सर्वस्व प्रभवो मत्ता सर्वम प्रवर्तते, आपने क्लेम किया है, भागवत जी कह रही है, वेद पुराण कह रहे हैं हम स्वतंत्र हैं। बोलते वो तो कह रहे हैं कहने दो, वो कह रहे हैं कहने दो। नहीं नहीं प्रभु, ब्रह्मा जी ने भी कहा जनंतम एव जनंतम किम भक्त नाम है प्रभु, मनुष्य वपुषु वाचा वैभव तब गोचरम। कोई बोलता है तो बोलने दो, ब्रह्मा जी कह रहे मैं चार हूं वाला ब्रह्मा सारे वेदों को अध्ययन करके एक बात बोलता हूं कि मैं कोई भी, मैं क्या कोई भी, मनुष्य वपुषु वाचा, अपने मन से, अपने वचन से, अपने शरीर से कोई भी आपके ऐश्वर्य को गिन नहीं सकता, माप नहीं कर सकता, अथाह है, अनंत है। भगवान ने कहा ये सब बात तो ठीक है, लेकिन दुर्वासा तुमको मेरे मन की बात नहीं पता, और मन की बात तो कोई अंदर छुपा कर ही रखता है, सबके सामने तो प्रकाशित नहीं की जाती। कोई प्रिय व्यक्ति सामने आ जाता है तो मन की बात को खोलकर कहा जाता है, सच्ची है कि नहीं? आप सब बात बता दोगे घर की, ये है वहां पर ऐसा ये हो, लेकिन कोई एक दो बात ऐसी होती है जो आपको ही पता होती है, मन की बात। इसलिए ब्रह्मा जी भी जानते हैं, शिव भी जानते हैं, सब जानते हैं, बहुत कुछ कह दिया ब्रह्म संहिता में, लेकिन दुर्वासा अब मेरे मन की बात सुनो, तुमको कहता हूं, तुम अपील लेकर आए ना, और तुम्हारे माध्यम से मैं स्थापित करूंगा,
अनाउंस कर देना सब जगह जाकर, फ्लैग झंडा लड़ा देना इस बात का कि मैं इंडिपेंडेंट नहीं हूं, आई एम डिपेंडेंट। अरे प्रभु आप किससे डिपेंडेंट? भगवान बड़े प्रसन्न होकर हजार मुख होकर और आनंद से कह रहे हैं, अहम भक्त पराधीना है अस्वतंत्र द्विजा, मैं अपने भक्तों के अधीन हूं, मैं भी स्वतंत्र नहीं हूं। प्रभु आप स्वतंत्र नहीं है? नहीं, मैं अपने भक्तों के अधीन हूं। क्यों? साधु यदि मयम साधु यदिम तम हम मन अनंत दर्जनंती नाम तेभ्यो मन कपी, मैं साधु के हृदय में रहता हूँ, साधु मेरे हृदय में रहते हैं, मैं साधु को छोड़कर किसी को नहीं जानता हूँ, मुझको छोड़कर किसी को नहीं जानते, क्योंकि उन्होंने मेरे को अपने हृदय में बांध लिया है। मैं स्वतंत्र होते हुए भी वो कैद हूँ, उस पिंजरे में कैद हूँ। कौन से पिंजरे में? मैं निर्बद्ध हृदया साधु समदर्शिनम वश्य कुर्वंती मद भक्तया सत्पत्नी सत्पति यथा। जैसे पतिव्रता पत्नी सेवा करके पति को वशीभूत कर लेती है, ऐसे मेरे जो साधु वो पतिव्रता है, चेष्ट है, और उन्होंने मेरे को अपने वशीभूत कर रखा है, इसलिए मैं स्वतंत्र नहीं हूं। तो भगवान इसका मतलब आज आपने बड़ी बात कह दी, आप स्वतंत्र नहीं हो, आपके भक्त स्वतंत्र हैं, ये भगवान अनाउंस कर रहे हैं। और मैं हूं डिपेंडेंट, आई एम नॉट इंडिपेंडेंट, तो मैं अपनी इंडिपेंडेंस के लिए किसके पास जाऊं? तो भगवान ने कहा, वेट अ मिनट, तुमको किसने बांधा है, तुमको किसने डिपेंड कर रखा है? वो तो भक्त ठाकुर जी ने कह दिया ना, आर के नो माया जाले पोड़ी थे जीवामी। भक्त ठाकुर जी कह रहे माया के जाल में, तो माया किसकी है? भगवान ने कहा, तुम बताओ माया किसकी है? बोलते आप ही तो क्लेम कहा, क्लेम किया, देवी ही अशगुणमयी मम माया दुरतया, माया मेरी है और इसको पार पाना बड़ा कठिन है, लेकिन मैं ही इसकी रेमेडी भी बता देता हूं। मम एव प्रबदंते माया व्यताम धरंती ते, मेरे शरणागत हो जाओ माया तुमको छोड़ देगी। तो मेरे शरणागत हो जाओ मतलब किसके शरणागत हो जाओ? अगर भगवान कहे मेरे चरण कमलों के शरणागत हो जाओ, तो आपके चरणों में किसका वास है? आपके भक्तों का वास है, क्योंकि मेरे को सिर्फ 5-7 मिनट और देना, लेट मी फिनिश दिस। क्योंकि बड़े सिद्धांत की बात है, बहुत सिद्धांत की बात है यहां। भगवान स्वतंत्र नहीं है, स्वतंत्र होते हुए भी स्वतंत्र नहीं है, वो क्लेम कर रहे हैं, और भगवान किसी की स्वतंत्रता में इंटरफेरेंस हस्तक्षेप नहीं करते। माया को नहीं कहेंगे कि माया तुम छोड़ दे इसको, क्योंकि इंटरफेरेंस हो जाएगी वहां पर। माया के साथ उसकी प्राइवेसी रखी है, यू डू व्हाटएवर यू वांट, आई एम नॉट गोइंग टू इंटरफेयर इन योर एक्टिविटीज। जीव स्वतंत्र है, लेकिन भगवान उसकी स्वतंत्रता में इंटरफेरेंस नहीं करते। भगवान इज नॉट गोइंग टू टेल यू शुड कम एवरी डे टू गोविंद गौड़िया मठ एंड यू शुड लव मी, ये तो फोर्सफुल हो गया। ही इज नॉट फोर्सिंग एनीवन, ही इज जस्ट इंस्पायरिंग एवरीवन। लव इज नॉट अबाउट फोर्स, हे यू हैव टू लव मी, इट्स नॉट लाइक दैट, इट्स स्पॉन्टेनियस, इट शुड बी स्पॉन्टेनियस। ये तो स्वाभाविक मन की वृत्ति है। तो भगवान ना अपनी माया को इंटरफेयर करते हैं, ना अपने जीवों में इंटरफेरेंस करते हैं, और भगवान को भी इंटरफेरेंस अपने लिए इतनी पसंद नहीं है, लेकिन जहां भक्तों की बात आती है, ही रियली ही डू वांट टू गेट इंटरफेरेंस देयर। इसलिए उस माया के जाल से छुड़ाने वाले भगवान नहीं, कौन? उनके भक्त हैं, जहां पर भगवान भी परतंत्र हैं। इसलिए उनके भक्तों के नीचे जाकर, उनके भक्तों के चरण पकड़ करके, तो हम स्वतंत्रता को प्राप्त कर सकते हैं।
इसलिए सारा संसार नाक रगड़ता है भगवान के दरवाजे पर जाकर, उनके पीछे भागने का प्रयास करता है। लेकिन भगवान दौड़ते कहां, अनुव्रजा में हम नित्य हम पूरा तेनु अंग भी। भगवान दौड़ते अपने भक्त के पीछे, और यदि उनको प्राप्त करना है तो भगवान के पीछे दौड़ने की आवश्यकता इतनी नहीं है जितनी उनके भक्तों के पीछे जाने की आवश्यकता है, और वहीं पर ही भगवान अपने आप कंट्रोल में आ जाएंगे। मैं नहीं कह रहा, एविडेंस, सेकंड वर्स ऑफ भागवतम, धर्म प्रोचित कही तो अत्रो परमो निर्मसरणम सताम वेद्यम वास्तव अत्र वस्तु शिवदम ताप त्रायन मूलनम श्रीमद भागवत महामुनि कृते किम व परेश्वरा सद्यो हृदय अवरुद्धति। ये मेन पॉइंट है, सद्यो हृदय अवरुद्धति कृते भी शुष्य तत्नाथ। भगवान कहते हैं, किसी ने, शॉर्ट में बोल रहा हूं, किसी ने अभी भागवत सुनी नहीं, सुनने का संकल्प लिया है, मैं अपने पवित्र मन से मैं सच में भागवत को सुनना चाहता हूं। भगवान कहते हैं सद्यो, सद्यो मीन्स इमीडिएटली, हृदय हृदय समझते हैं हिंदी तो, हृदय मतलब हमारा हृदय, अवरुद्धति मतलब कंट्रोल्ड, मैं उसी समय उसके हृदय में जाकर बद्ध हो जाता हूं, मैं जो इंडिपेंडेंट हूं मैं डिपेंडेंट हो जाता हूं। और जहां भगवान उनके हृदय में, हमारे हृदय में, किसी के हृदय में जब डिपेंडेंट होंगे तो वहीं पर ही स्वतंत्रता हो गई, इंडिपेंडेंस मिल गई। इसलिए इंडिपेंडेंस प्राप्त करने का सबसे उत्तम उपाय क्या, जाओ भागवत पढ़ो वैष्णव स्थाने, उन भगवान के भक्तों का संग करो और उनसे भागवत और भागवत अनुयायी जो कथाएं हैं वो सुनने से अपने आप स्वतः ही स्वतंत्रता प्राप्त हो जाएगी, क्योंकि भगवान स्वतंत्रता नहीं देंगे, बिकॉज ही डोंट फील लाइक इंटरफेयरिंग इन माया's एक्टिविटीज, बट हु इज फाइटिंग अगेंस्ट माया, सेनापति, द कमांडर इन चीफ, एंड हु आर दोस, द डिवोटीज ऑफ भगवान, वो लड़ेंगे हमारे लिए, भगवान नहीं, भगवान ही लड़ेंगे। फिर श्री राम जी की बात आती है, कहते हैं सकल एवं कपन्यस्तवस्मिता याचते, एक बार जिसने कह दिया कि मैं आपका हो गया, भगवान कहते हैं मैं व्रत ले लेता हूं, उसी समय उसकी रक्षा करता हूं, उसी समय रक्षा करता हूं। लेकिन वहां पर थोड़ी सी कंडीशंस हैं राम जी की, अभी समय कम है, फिर कभी डिस्कस करेंगे। फिर श्री गोविंद जी के पास कोई पहुंच जाता है तो गोविंद जी कहते हैं देखो भाई, सीधी सीधी बात है, मैंने एक बात कह दी, अब मैं पीछे नहीं हट सकता। क्या कह दिए, ये यथा माम प्रवर्तन्ते ताम सतह बजामि, तुम मेरा जितना भजन करोगे मैं भी तुमको उतना भजन करूंगा। हे भगवान, इंडिपेंडेंस कहां मिलेगी फिर? हाँ, एक ऐसा स्थान है वो गोविंद जी के साथ जो खड़े हैं ना, कौन, चैतन्य महाप्रभु है तो गोविंद ही, लेकिन भक्त भाव अंगीकार किया है, अपनी इच्छा से आश्रय जाति बने हैं, विषय जाति होते हुए अपनी इच्छा से, क्यों, जीवों को माया से मुक्त करना है। इसलिए वही श्री कृष्ण जब गौरंग महाप्रभु सचिनंदन गौर हरि बनकर आते हैं, वो जीवों को माया से स्वतंत्रता प्रदान करा प्राप्त करवाते हैं। लेकिन ऐसे नहीं किसी के सिर पर हाथ रखकर तो स्वतंत्र हो गए चलो, ऐसे भी नहीं, एक प्रोसेस, एक पद्धति के द्वारा। क्या प्रोसेस, क्या पद्धति, कौन सी पद्धति, कलेर दोषो निधि राजन अस्ति एक एक महद गुना कीर्तन एव कृष्णस्य, इस पद्धति के द्वारा हम इस युग में हैं, इस कलि युग में चारों तरफ दोष ही दोष दिखते हैं, आपको मेरे में भी दिख रहे होंगे, मेरे को आप में भी दिखते हैं, कोई बच ही नहीं सकता। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बात बोल रहा हूं, आपको मेरे में दोष दिखते होंगे, अब ये दोष देख रहे होंगे, प्रवचन खत्म करो, आरती शुरू करें, और मेरे को आप में दोष दिख रहा है कि आधा घंटा और कथा नहीं करने दे सकते,
सीधा सीधा तो यही दोष दे दिया। खैर दोष देखने का युग है ये, तो बोलने का कुछ तो फायदा मिल जाता है, 10 मिनट का ग्रेस मिल गया है ना। फाइट फॉर फ्रीडम, आवाज ऊंची करो, कुछ तो बेनिफिट मिलता है। क्या बोल रहा था? हाँ, इस युग में दोषी दोष तो दिखते हैं, बोलते नहीं हम लोग, लेकिन सबका दोष हमको पता होता है। लेकिन कोई तो एक गुण होगा इस युग का, इसलिए कुछ लोग परीक्षित महाराज पर आक्षेप करते हैं। आक्षेप समझते हैं, पॉइंट आउट करते हैं, आपके सामने कलयुग पड़ा था आपके चरणों में, आपके हाथ में धनुष बाण भी था, क्यों नहीं मार दिया उसको? आज इस कलयुग के कारण हम इतने परेशान हो रहे हैं, इस कली को क्यों आने दिया आपने? इसका उत्तर भागवत जी दे रही है। कलेर दोषो निधि राजन, उन्होंने कली में दोष ही दोष देखे, बस अस्ति एक महद गुना, एक गुण देखा बस। वो इतना श्रेष्ठ गुण था, इतना श्रेष्ठ गुण था, और वो जो गुण है वो महाप्रभु जी के साथ अलाइंड है। कौन सा गुण है? कीर्तन एव कृष्णस्य, एकमात्र कृष्ण कीर्तन के द्वारा ही क्या हो सकता है, हमको मुक्ति मिल सकती है। भक्त मुक्ति चाहते हैं कि नहीं चाहते? अरे इंडिपेंडेंस मिलने का मतलब क्या, मुक्त हो जाए। भक्त चाहते कि नहीं, आप बताना कौन कौन मुक्ति चाहता है? अरे कोई नहीं चाहता, ये 2-3 माताएं मुक्ति चाहती। अच्छा अब हाथ खड़े करो, कौन कौन मुक्ति नहीं चाहता? ये सब मुक्ति नहीं चाहते, मुक्ति नहीं चाहते ना, मठ से बाहर हो जाओ फिर। मुक्ति चाहता है भक्त, फर्स्ट कैंटो भागवतम, मुक्ति की डेफिनेशन समझो पहले। अत्यंतिक दुख निवृत्ति, ये मुक्ति नहीं, मुक्ति मतलब होता है लिबरेशन। फाइटिंग फाइट फॉर फ्रीडम मीन्स लिबरेशन, मीन्स हमको इंडिपेंडेंस चाहिए, राइट? हमको इंडिपेंडेंस चाहिए, लिबरेशन चाहिए, मुक्ति चाहिए। हिंदी में मुक्ति बोल देते हैं, इंग्लिश में लिबरेशन बोल देते हैं। तो उसके लिए युद्ध किया जा रहा है। तो सबसे पहले अत्यंत दुख निवृत्ति, मैं बड़ा दुखी हूं, मेरे को मुक्ति मिल जाए दुख से। आई एम डिजीज, मैं बहुत बीमार हूं, मेरे को मुक्ति मिल जाए इससे। भक्त ये वाली मुक्ति तो नहीं चाहता। सलोक के ले लो, भगवान के लोक में चले जाओ, मैं वो भी नहीं चाहता। समीप पे ले लो, भगवान के निकट, ये थोड़ी सी बेटर है, लेकिन फिर ये भी नहीं चाहता। शास्त्री ले लो, भगवान जैसा ओपलेंस, वो भी नहीं चाहिए। फिर सलोक के शास्त्री समीप पे स्वरूप पे भगवान जैसा रूप ले लो, वो भी नहीं चाहिए। सयुज्य उसकी तो बात ही मत करना, उसको तो लाना भी नहीं सामने। तो फिर क्या चाहिए भाई, क्यों मेरे पीछे पड़ा है? दियमान गृहंती बिना मत सेवनम जना, भगवान कह रहे हैं मैं देने पर भी हूं, मेरे से मुक्ति नहीं मांगता। लेकिन आप कहेंगे महाराज अभी अभी आपने कहा हम भक्त मुक्ति चाहते हैं। हां चाहते हैं, क्योंकि भागवत प्रथम स्कंद फर्स्ट कैंटो डिफाइंस व्हाट इज मुक्ति। मुक्ति हित्वा अन्यथा स्वस्वरूपेण अवस्थिति, महाप्रभु जी ने इसको स्टैंप लगाया। मुक्ति का मतलब क्या है, वास्तव में मुक्ति का मतलब क्या है? और ये जो अभी अभी ये सब मैंने बताया, सलोके शास्त्री समीप सयुज्य, ये सब दुख निवृत्ति, ये सब डिविएशन है उस मुक्ति की, लिबरेशन। लेकिन व्हाट इज द रियल बोनोफाइड मीनिंग ऑफ मुक्ति? मुक्त हित्व अन्यथा, अपने सिद्ध स्वरूप में अवस्थित हो जाना, टू गेट सिचुएटेड इन योर इंटरनल फॉर्म सुटेबल टू वर्शिप राधा गोविंद जी, दैट्स द आइडियल मीनिंग ऑफ मुक्ति एस्टैब्लिश इन श्रीमद् भागवतम। ये वाली मुक्ति चाहिए हमको।
हमको इटर्नल फॉर्म मिल जाए। कैसी फॉर्म? सुटेबल, कंड्यूसिव टू सर्व राधा गोविंद जी। वो कैसे होगा? देखीते देखीते भोली वो वाकवे निज स्थूला परिचाय, नयने हेरी वो ब्रजपुर शोभा चिदानंद मां। ओ, देखते देखते दिन ऐसा आ जाएगा। देखते देखते मतलब ऐसे थोड़ा मौज मस्ती करो और धूप में बैठ जाओ या एसी में बैठ जाओ, ऐसे देखते देखते नहीं। हरि नाम करते करते, एकादशी का व्रत करते करते, श्री राधा गोविंद जी की सेवा करते करते और निष्ठा से हरि नाम करते करते, देखते देखते वो दिन आ जाएगा, अपनी अपनी मुक्ति मिल जाएगी। कौन सी मुक्ति मिलेगी? वो रूप मिलेगा, ये वाला गंदा रूप नहीं, ये वाला गंदा रूप नहीं, लेकिन इसी गंदे शरीर से ही साधन करके वो सुंदर रूप प्राप्त होगा। कहां पर? भगवान के धाम में वो देह प्राप्त होगी जिससे हम राधा गोविंद जी की सेवा प्राप्त करेंगे, श्री गौर नित्यानंद प्रभु की सेवा प्राप्त करेंगे, वो होगा प्राप्त। लेकिन इस सब का आधार क्या है? हाउ टू गेट दिस? भक्तों के संग से, नहीं तो ये बातें भी कहां से सुनने में मिलेंगी? भक्तों के संग में जाकर हमको पता लगेगा वास्तव में लिबरेशन क्या है, वास्तव में फ्रीडम क्या है, वास्तव में इंडिपेंडेंस क्या है, और कौन से दिन को इंडिपेंडेंस डे मनाना पड़ेगा। हमारे लिए तो वो दिन इंडिपेंडेंस डे होगा जिस दिन श्रद्धा, आदो श्रद्धा, साधु संग, भजन क्रिया, निष्ठा, रुचि, आसक्ति भाव और प्रेम जब प्राप्त होगा, जैसे नारद जी बता रहे हैं ना, मैं उस मंत्र का जप करते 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 प्रतीक्षा करो मेरा देह कब त्याग होगा। और फिर जब सृष्टि हुई तो नारद जी भगवत पार्षद बनकर आए। वो हमारे लिए क्या है? इंडिपेंडेंस डे। सो वी आर स्टिल वेटिंग फॉर दैट इंडिपेंडेंस डे। वी आर सेलिब्रेटिंग द इंडिपेंडेंस डे ऑफ द कंट्री। वी आर द रेजिडेंट्स और सिटीजन्स ऑफ योर बॉर्न और नॉट बॉर्न, बट वी आर लिविंग इन दिस कंट्री। बट हु नोस वी आर वी गोइंग टू गेट बर्थ अगेन, है ना? विच कंट्री? नोबडी नोस। सो दिस इज नॉट कॉल्ड आइडियल इंडिपेंडेंस। ऑफकोर्स इट्स इंडिपेंडेंस फॉर द कंट्री एंड वी रिस्पेक्ट दैट इंडिपेंडेंस, वी ड्यू रिस्पेक्ट, लेकिन आई एम वेटिंग फॉर माई ओन इंडिपेंडेंस, और वो तभी होगी when we'll get that suitable form to serve Shri Radha Govind ji. So hence we pray at the divine lotus feet of Shri Gurudev, entire Guru Parampara and all the Vaishnavas, all the associates of Mahaprabhu, associates of Prabhupada Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur and all Acharyas to please give us liberation. Aar ke no maya jale ori se jivan meen. How long I'm going to be in this clutches of this cage of maya? Please help us. This is what we can pray to Krishna. He cannot give us independence. I just proved that. But at least he can arrange the source of independence. What is the source of independence? He arranged Srila Gurudev to come to Houston to establish Sri Govindji Gaudiya Math and gave us this facility for all of us to come here and discuss these topics. So Krishna is arranging this independence, but vastav mein, in reality, independence is going to be given by the devotees, the associates of Krishna. Thank you so much. Hare Krishna. Happy Independence Day. This mic is to attach to Maharaj. No, to the hooks. Disentangling. Not to me, to the hooks here. So, we would like to give him a big hand again. Telling us how we can be liberated. I have
very brief two announcements. One is today's program is sponsored by Bindu Gupta ji. She is here, and we request everyone to pay for her and her family's welfare. And we know now what is the best welfare, right? So, secondly, I would like to mention that tomorrow we have a similar program in the evening from 7 to 9. So if you want to find out how you all can be liberated, so please come again. Sunday, of course, our regular program from 11 to 1. Thank you very much. Now raise for the aarti, and then we will have delicious prasad. Thank you.